नमस्कार, पढ़ई तू हर द्वार राज्य स्तरीय ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। और अभी का हमारा सेशन होता है गुड मॉर्निंग, लिखा हुआ है। तो अभी का हमारा सेशन होता है कक्षा 12वीं का, और आज हम कक्षा 12वीं में ही पढ़ने वाले हैं अंग्रेजी विषय। और हमारे बीच अंग्रेजी विषय के लिए उपस्थित है स्वागत। विद्यार्थियों, आप कल की कक्षा जरूर अटेंड किए होंगे, तो आपको मालूम ही होगा, मैडम को देख के समझ में आ गया होगा कि कल जो क्लास हुई थी उसके आगे के भाग को हम आज पढ़ने वाले हैं। सही पहचाना आपने, अभी हम डीप वाटर का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे जो कि विलियम डगलस की रचना है। बिना विलंब के शुरू करते हैं डीप वाटर, थोड़ा और डीप में जाते हैं। स्टार्ट ना, नहीं वो फिर वाला आगे स्लाइड बढ़ाने का। हाँ ठीक है ना, ये रहेगा ना कनेक्ट, मेरा ही कनेक्ट हो गया। A very good afternoon, children, and a warm welcome to this class. Today we are going to learn the second part of the third chapter, Deep Water, written by William Douglas. Deep Water, Gehra Pani. This is the literal meaning of the topic. But actually, deep water is also a idiom. It means a troublesome situation. As we discussed yesterday, if someone is in deep water, it means that he is in a very vulnerable, in a very difficult situation. That everything is beyond her reach. He can't do anything. He is helpless in this situation. So let's move further and recall what we read yesterday. Let's have a quick look. Our writer William Douglas, yesterday we discussed about his birth and death and where he was born. He was born in Maine Township, Minnesota in US. And he was an English and economics graduate. He taught in high school in Yakima. Yakima is the name of a city in Washington, US. And he was a legal advisor and friend to the President Franklin D. Roosevelt. President Franklin D. Roosevelt was a very popular president of America. And autobiography, his famous autobiography is of Man and Mountains. And this chapter is an extract from his famous autobiography. And this is a real life account. This is a autobiographical account. This is a personal experience of the writer. Here I would like to mention one thing about the writer, that when he was a child, at the age of 6, his father was died. And his mother faced many hardship in raising him. And he was afflicted with polio when he was a child. And for strengthening his legs, he was a very lean and thin boy. His legs were very weak. So to strengthen, to make strong his legs, he used to run. He took hiking. So here I want to say that since his childhood, he was a very determined child. And that was the his determination, his hard work, his perseverance that he reached so high level. He was a legal advisor of individual rights also. He was a activist, active environmentalist. Paryavaran ke chetar mein bhi unhone bahut kaam kiya tha. So
लेट्स मूव फर्दर हियर. लेट्स रिवाइज द फर्स्ट पार्ट. व्हाट डिड वी स्टडी यस्टरडे, व्हाट डिड वी रीड यस्टरडे. एक बार इसे रिवाइज कर लेते हैं. ऑन द बेसिस ऑफ द क्वेश्चंस वी आर गोइंग टू रिकॉल द फर्स्ट पार्ट ऑफ द चैप्टर. फर्स्ट क्वेश्चन इज वेयर डिड द नैरेटर डिसाइड टू लर्न स्विमिंग, कैन यू नेम द पूल. सो द पूल्स नेम वॉज YMCA, as you all know. The pool's name was YMCA pool. Yes, someone has written there also. Santoshi Sinha wrote YMCA pool. So he practiced swimming in YMCA pool. Why did he start swimming, practicing swimming? Question number two. Why did the narrator develop fear of water when he was 3 or 4 years old? As we yesterday, we studied that the narrator, उनको पानी के प्रति भय क्यों हुआ. सो वेन ही वॉज अ चाइल्ड, वेन ही वॉज अ 3 or 4 years old, he went to at a sea beach with his father in California. And when he was surfing there, surfing, you know, in first picture you can see this is called surfing, playing with waves. When he was surfing there, suddenly, all of a sudden, a big powerful wave came and buried him into the ground. He was thrown into the water, and all over there was water all over him, and the little boy got frightened. He was horrified. बहुत डर गए. Yes, because of the incidents, students answer writing. Yes, it is 12th class, bachcho. What was the misadventure? What was the misadventure? So that was the first incident when he was 3 or 4 years old. Again, after some years, when he was 10 or 11 years old, a misadventure happened with him. Misadventure, miss. You must have heard the name adventure. A-D-V-E-N-T-U-R-E. Adventure is a very exciting sports, exciting thing, है ना, which a person adapted himself. बहुत ही साहसिक जो कार्य होता है, जो willingly कोई करना चाहता है अपनी इच्छा से, that is called adventure. But here miss, prefix miss is added to it. Misadventure means something very unfortunate incident that happened with him. So what happened when he drawn into the pool? When he was when he started to learn swimming, he went to a pool, that is a YMCA pool. And one day when he was standing there alone, suddenly a big bully boy, of 18 years old, he was a well-built personality, he had a muscular body, he came and threw him into the water, and the little child went into the pool, and he got frightened. He was very horrified. He didn't know the swimming, and he was almost died, but somehow he survived. What happened when he drawn into the pool? And when he drawn into the pool, jab wo pool mein doob gaye, tab kya hua? When he was going inside the pool, when he was going into the pool, he understood, he realized that something bad had happened to him, but he didn't lose his wits. वो अपने पूरे senses में थे, उनको ये पता चल गया था कि मैं डूब रहा हूं, लेकिन उन्होंने try किया, and he made a plan while going into the pool that as soon as he will touch the bottom of the pool, he would take a big jump and he would come to the surface. So that was yesterday we read. उन्होंने प्लान किया, जैसे ही वो नीचे गिरेंगे तो वो सरफेस को टच करेंगे और एक जंप लेकर के पूल पर ऊपर आ जाएंगे. But somehow his plan was not succeeded. Let's recall, this is the that I told you, William O. Douglas had developed an aversion to water when he was just a boy of 3 or 4. Because of that incident in the YMCA pool, he had developed an aversion. Aversion means this is the chapter, deep water.
सेकेंड चैप्टर थर्ड चैप्टर ऑफ 12th क्लास एंड दिस इज द सेकेंड पार्ट ऑफ द चैप्टर वी आर गोइंग टू रीड एवर्जन यस समवन हैड रोट सोना वर्मा डिसलाइक यस डिसलाइक वेरी अटेंटिव स्टूडेंट डिसलाइक एंड हेटेड किसी चीज के प्रति जब हमें अनिच्छा हो जाती है नफरत हो जाती है दैट इज कॉल्ड एवर्जन सो बिकॉज ऑफ द इंसिडेंट इन द पूल ही हैड डेवलप्ड अ an aversion to water when he was just a boy of 3 or 4 years old. His father took him to the beach in California. He and his father stood together in the surf. He was knocked down by the waves. He was buried in water. His breath had gone. Breath had gone. Breath means saans. He was unable to take the breath. Wo saans nahi le pa rahe the because of he was buried under the water. There was terror in his heart. At the overpowering force of the waves, because the waves were very powerful, they forced him to dip in the water. He was frightened and developed a permanent fear of water. This fear revived when he was at the YMCA swimming pool. A big boy of 18 tossed him into the deep end of the pool. He soon reached the bottom of the 9 feet deep pool, but those 9 feet were more like 90. He was nearly drowned. His hands and legs were paralyzed and rigid. His lungs ached. His head pounded. Revived means punarjeevit hona, matlab bach jana, jise kehte revive. Samiksha hai, question, what is the meaning of revive? Huh, so what does it mean? That when he went into the pool, he was in a very unconscious. He made a lot of effort to come on the surface of the water, but he didn't succeed. उन्होंने बहुत प्रयत्न किया कि वो ऊपर आ सके लेकिन वो सफल नहीं हो पाए तो then क्या उनको अनुभव हुआ कैसी उनकी स्थिति भी उस समय जब वो डूब रहे थे उस समय वो लगभग पैरालाइज हो गए रिजिड मीन्स स्टिफ कठोर अकड़ जाना जिसे कहते हैं शरीर पैरालाइज्ड माने पैरालिसिस आपने सुना होगा लकवा जिसे कहते हैं इन विच इट इज अ काइंड ऑफ डिजीज इन विच वी आर अनेबल टू मूव अवर हैंड्स एंड लेग्स अ पार्ट्स ऑफ द बॉडी अपना हाथ पैर हम नहीं हिला सकते हैं सो हिज हैंड्स लेग्स वर पैरालाइज्ड एंड रिजिड मीन्स ही वॉज अनेबल टू डू एनीथिंग ही वॉज अनेबल टू मूव हिज हैंड्स एंड टोज मीन्स उछलना टोज मीन्स टू थ्रो समथिंग टू उछालना जिसे कहते हैं किसी को उछाल करके फेंकना दैट इज कॉल्ड टोजिंग You toes, you must have also heard when you popcorn, आप लोग पॉपकॉर्न खाते होंगे and you must have seen the machine of the popcorn, how the popcorn jump, toes, that is called toesing. His lungs ached, उनके जो lungs थे जो फेफड़े थे there was, he gulped lot of water, पानी भर गया था and he was unable, they were paining, he was unable to take breathe. When he came to senses, he found it. himself lying beside the pool vomiting and he was almost drawn he almost experienced the death unhone lagbhag maut ka anubhav kiya tha us samay and after some time when he came to senses jab unko hosh aaya to unhone realize kiya ki wo pool ke kinare par lete hue hain pet ke bal lying beside the pool vomiting and he was vomiting vomiting means water was coming out of his स्टमक आउट ऑफ हिज माउथ उल्टी करना जिसे कहते हैं वो कहते हैं वो मीटिंग सो वॉट हैपन दैट वॉज द फर्स्ट पार्ट दैट वी डिड यस्टरडे कल जो हमने किया था नाउ द सेकेंड पार्ट ऑफ वॉट हैपन बिकॉज वॉट इज द रिजल्ट ऑफ दैट इंसिडेंट वॉट इज द consequences of that misadventure that happened with him fear constantly haunted him wo jo fear tha fear of water constantly means continuously lagatar haunted means terrifying lagatar unko dara raha tha wo jo fear tha kai saalon tak unke sath raha because the fear of water went deep into his mind it had frozen in his mind unke dimag mein pani ke prati jo bhay tha wo puri tarah se jam chuka tha usne gehri pet bana li thi wo nikalne mein asamarth ho rahe the for days a haunting fear gripped his heart he feared water grip means to clutch pakad lena kas ke wo jo dar tha pani ka ke prati jo haunt ka jo dar tha usne unke dil mein kas ke unko pakad ke rakha tha yani ki wo dar ko jo hai wo bhool nahi pa rahe the the fear stayed him for years and that fear
हैड बीन विद हिम फॉर मेनी इयर्स, कई साल तक वो डर उनके साथ बना रहा. एज ही वेंट नियर द वॉटर बॉडीज हिज फियर केम बैक, हिज लेग्स गॉट पैरालाइज्ड. अब वो फियर कितना भयानक था बेटा, जैसे कि जब भी वो एज ही वेंट नियर द वॉटर, वॉटर बॉडीज मीन्स, वॉटर बॉडीज मीन्स रिवर्स, लेक्स, झरने, पानी, सी, ओशंस जो होते हैं, कैस्केड, कैस्केड मीन्स झरना. तो जो भी ये पानी से संबंधित जो भी वॉटर बॉडीज होती थी, वेन एवर ही वेंट नियर दीज टाइप ऑफ प्लेसेस हिज फियर केम बैक. जब भी वो इस तरह की जगहों पे जाते थे तो उनका डर जो है वापस आ जाता था. एंड हिज लेग्स गॉट पैरालाइज, एंड बिकॉज ऑफ दैट फियर उन्होंने डर के सामने सरेंडर नहीं किया. बट जो फियर था उसने क्या किया, उनका द फियर हैड डिस्ट्रॉयड ऑल हिज वॉटर प्लेज, जिनका जितना भी पानी से संबंधित उनका वॉटर प्लेजर था उसको सब सबको रियून कर दिया. उस फियर ने सारा का सारा वॉटर प्लेजर उनका नष्ट कर दिया. प्लेजर मीन्स इंजॉयमेंट, आनंद, जो पानी के बीच का जो आनंद होता है क्या होता है वो. ही वॉज फॉन्ड ऑफ फिशिंग ट्रिप्स ऑफ वॉटर. सर एक मिनट देखेंगे, कोई लिख रहा है कि पानी. सर देवांगन सर आवाज नहीं आ रही, कोई बच्चा लिख रहा है, प्लीज चेक. ही चोज वॉटर प्लेजर एंड डिसाइडेड टू ओवरकम. द फियर हैड, तो उन्होंने क्या किया, वॉटर प्लेजर क्या होता है, फिशिंग ट्रिप्स व्हेन वी ओके थैंक यू आरती, आवाज ठीक है. ओके, ही वॉज फॉन्ड ऑफ फिशिंग ट्रिप्स, उनको क्या था, फिशिंग करने का बहुत शौक था समुद्र में जाकर के. ही वॉज कैनोइंग, कैनो इज ऑल्सो राफ्टिंग, बोटिंग करना, बोटिंग एंड स्विमिंग का उनको बहुत शौक था. ये सारी चीजें क्या होती हैं, वाटर प्लेजर. पानी में जब हम फिशिंग करते हैं और बोटिंग करते हैं, स्विमिंग करते हैं, तो वी फील प्लेजर, हमें आनंद आता है. So that all his water pleasure was destroyed because of the fear of water. सारा प्लेजर जो था उनका खत्म हो गया था. He had two choices, water pleasure or fear of water. तो उनके पास दो choices थी. Water pleasure or fear. या तो वो पानी का आनंद ले सकें या फिर वो पानी से डर जाए. ही चोज वॉटर प्लेजर एंड डिसाइडेड टू ओवरकम हिज हाइड्रोफोबिया, एक्सट्रीम फियर ऑफ वॉटर. ही डिसाइडेड टू कैनोइंग इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ बोटिंग. बोटिंग होती है जिसमें बोट जो होती है थोड़ा सा उसका शेप जो होता है रेगुलर बोट से डिफरेंट होता है. इट इज अ लीन एंड थिन बॉडी ऑफ द बोट, इट इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ बोटिंग. सो तो उनका ही चोज वॉटर प्लेजर एंड डिसाइडेड टू ओवरकम हिज हाइड्रोफोबिया. हाइड्रोफोबिया माने एक्सट्रीम फियर ऑफ वॉटर, पानी के प्रति जो बहुत ज्यादा भय होता है, दैट इज कॉल्ड हाइड्रोफोबिया. तो उन्होंने ये निश्चय किया कि नाउ आई हैव टू ओवरकम माई फियर ऑफ वॉटर. अब मुझे अपने ये जो पानी का जो मेरा डर है उसको हराना है, उसको जीतना है. ही डिसाइडेड टू लर्न स्विमिंग, ही एम्प्लॉयड एन इंस्ट्रक्टर. सो वॉट डिड ही डू, उन्होंने एक इंस्ट्रक्टर को एम्प्लॉय किया, हायर किया, और उन्होंने ये निश्चय किया कि अब वो स्विमिंग सीखेंगे. हिज एफर्ट्स टू लर्न स्विमिंग, एफर्ट, एफर्ट मीन्स अटेम्प्ट, कोशिश. ही वेंट टू अ पूल एंड प्रैक्टिस 5 days अ वीक इन आवर ईच डे. द इंस्ट्रक्टर पुट अ बेल्ट अराउंड हिम, अ रोप अटैच टू द बेल्ट वेंट थ्रू अ पुली. तो उन्होंने क्या किया, ही वेंट अ पूल एंड प्रैक्टिस 5 days इन अ वीक. ही प्रैक्टिस 5 days, 5 दिन तक वो स्विमिंग का प्रैक्टिस करते थे इंस्ट्रक्टर के गाइडेंस में. एंड द इंस्ट्रक्टर पुट अ बेल्ट अराउंड हिम, जो इंस्ट्रक्टर ने क्या किया,
उनके चारों ओर एक बेल्ट बांध दी और उस बेल्ट से रोप को अटैच कर दिया, एक रस्सी बांध दी, एंड दैट रोप वाज गोइंग थ्रू अ पुली, और वो जो रस्सी थी वो एक पुली से होकर के जाती थी। पुली इज अ, यू मस्ट हैव सीन इन द वेल, कुएं में देखा होगा आपने, एक घिरनी सी होती है जिससे रस्सी होकर के जाती है, जिससे कि आदमी जो है वो प्रैक्टिस जब उसने की तो वो सेफ रहते रह सके। सो दैट वॉज द फर्स्ट थिंग दैट द इंस्ट्रक्टर डू, देन ही लर्न हाउ टू पुट हिज फेस अंडर वॉटर एंड एक्सेल। देन आफ्टर दैट वॉट डिड द इंस्ट्रक्टर टीच हिम, दैट हाउ ही कैन एक्सेल, ब्रीद आउट, जब वो पानी के अंदर रहेंगे तो वो कैसे सांस को बाहर छोड़ेंगे। एक्सेल मीन्स टू ब्रीद आउट, है ना। एंड देन ही लर्न, देन ही लर्न हाउ टू रेज हिज नोज एंड इनहेल, इनहेल माने ब्रीद इन, और ये भी सिखाया इंस्ट्रक्टर ने कि कैसे जब वो पानी से बाहर आएंगे तो कैसे वो सांस को लेंगे, बाहर निकल करके इनहेल करेंगे। अंदर उन्होंने क्या करना है, एक्सेल, सांस को छोड़ना है, बाहर आके क्या करना है, इनहेल, सांस को लेना है। तो वो उन्होंने पहले रोप को अटैच किया, ही रिपीटेड द एक्सरसाइज 100 टाइम्स, एंड दैट एक्सरसाइज ही रिपीटेड 100 टाइम्स, मीन्स ही डिड अ लॉट ऑफ प्रैक्टिस डूइंग ऑल दिस थिंग। नैरेटर कॉन्कर्ड हिज फियर, एंड व्हाट हैपन एट लास्ट, कॉन्कर, CONQUERED, कॉन्कर्ड माने जीतना, विन। नेक्स्ट द इंस्ट्रक्टर टॉट हिम हाउ टू किक हिज लेग्स फॉर वीक्स, ही डिड जस्ट दैट, और फिर उसके बाद इंस्ट्रक्टर ने उन्हें क्या सिखाया, ही टॉट देम हाउ टू यूज योर लेग एंड हाउ टू किक विद लेग्स सो दैट यू कैन स्विम वेरी वेल। एट फर्स्ट हिज लेग्स रिफ्यूज टू वर्क बट फाइनली आई कुड कमांड देम, पहले तो उनके जो लेग्स थे दे वर नॉट हैबिचुअल ऑफ किकिंग, सो दैट वॉज दे रिफ्यूज, मीन्स दे वर ही वॉज नॉट एबल टू यूज प्रॉपरली हिज लेग, ही वॉज नॉट एबल टू यू किक प्रॉपरली, बट आफ्टर ग्रेजुअली बाई प्रैक्टिसिंग फाइनली ही कुड कमांड देम, फाइनली ही वॉज एबल टू किक प्रॉपरली। एट लास्ट इंस्ट्रक्टर मेड हिम अ रियल स्विमर, द इंस्ट्रक्टर वॉज फिनिश्ड बट द नैरेटर वॉज नॉट फिनिश्ड। एट लास्ट माने और अंत में जाके जो इंस्ट्रक्टर था उसने जो नैरेटर थे उनको एक स्विमर बना दिया, एक तैराक के रूप में बदल दिया, यानी वो अब वो आफ्टर 6 मंथ्स ऑफ द ट्रेनिंग ही वॉज मेड अ स्विमर बाय द इंस्ट्रक्टर। इंस्ट्रक्टर वॉज फिनिश्ड बट द नैरेटर वॉज नॉट फिनिश्ड। उन्होंने स्विमर कैसे बनाया, पीस बाय पीस, एक एक करके, एक एक चीज उन्होंने पहले सिखाई और फिर सबको एक साथ इंटीग्रेट किया, एंड देन ही मेड द नैरेटर लाइक अ रियल स्विमर। बट द इंस्ट्रक्टर वॉज फिनिश्ड बट द नैरेटर वॉज नॉट फिनिश्ड, इसका मतलब क्या है कि इंस्ट्रक्टर हैज डन हिज वर्क टू मेकिंग द नैरेटर स्विमर, इंस्ट्रक्टर ने उनको अपनी तरफ से उनको एक तैराक बनाने का काम पूरा कर लिया, बट द नैरेटर वॉज नॉट कॉन्फिडेंट इनफ टू डू थिंग्स, ही स्टिल फियर टू बी अलोन इन द पूल। लेकिन जो नैरेटर थे वो अभी भी अपने आप में कॉन्फिडेंट नहीं थे, तो उनको अभी भी डर लगता था, ही स्टिल फियर टू बी अलोन टू स्विम इन द पूल। सो ही दिस वेंट ऑन अंटिल जुलाई, ही वॉज नॉट श्योर दैट ऑल द टेरर हैड लेफ्ट, सो ही वेंट टू लेक वेंटवर्थ एंड डाइव्ड आफ्टर डॉग एट ड्रिक्स आइलैंड। सो वॉट डिड द नैरेटर डू वेन ही वॉज नॉट कॉन्फिडेंट, अब उनको लगा कि वेन द इंस्ट्रक्टर वॉज विद मी, वेन अदर पीपल, अदर बॉयज विद मी, देन ही वॉज एबल टू स्विम प्रॉपरली, बट वेन ही वॉज अनेबल, वेन ही वॉज अलोन ही वॉज नॉट एबल टू स्विम प्रॉपरली, अकेले में वो नहीं तैर पाते थे, उनको डर लगता था, तो उन्होंने उसको डर को भगाने के लिए फिर से ही हिमसेल्फ प्रैक्टिस, ही वेंट टू लेक वेंटवर्थ। वेंटवर्थ क्या है, इट इज अ नेम ऑफ अ लेक, लेक इज द नेम ऑफ अ झील जिसे कहते हैं, तो वेंटवर्थ गए एंड डाइव्ड ऑफ अ डॉग एट ट्रिग्स आइलैंड, कहाँ पर है वो लेक, ट्रिग्स आइलैंड में, वहां पर से जाकर के उन्होंने उस वेंटवर्थ लेक में डाइव करना शुरू, डाइव किया यानी स्विमिंग करना शुरू किया। ही स्वैम 2 माइल्स अक्रॉस द लेक टू स्टैम्प एक्ट आइलैंड एंड अनदर साइड फ्रॉम द वन साइड ऑफ द वेंटवर्थ ही वेंट टू द स्टैम्प एक्ट आइलैंड, दिस इज ऑल्सो एन आइलैंड, ये भी एक द्वीप है, जैसे कि ट्रिग्स आइलैंड है, टू या टापू है, वैसे ही एक्ट, स्टैम्प एक्ट आइलैंड, यहां से लेकर के वहां तक की जो दूरी उन्होंने तय की वो कितनी थी, 2 माइल्स, 2 मील की दूरी पर ही स्वैम 2 माइल्स
across the lake to Stamp Act Island, the fear fled and swam on. Finally, he conquered his fear of water. और अंत में क्या हुआ, अंत में जाकर के सर एक मिनट आएंगे क्या? He finally he conquered his fear of water. Finally, he was able to swim properly and he conquered his fear of water. अब उन्होंने अपने पानी पर जो है वो जीत प्राप्त कर ली थी. अब वो now he has become a confident swimmer. Now the experience had a deep meaning. अब ये जो उनका पूरा जो उनकी जर्नी थी ये वाली वो कैसी थी? द एक्सपीरियंस हैड अ डीप इम्प्रिंट ऑन इट्स माइंड. इन डेथ देयर इज पीस, देयर इज टेरर इन द फियर ऑफ डेथ. एज रूजवेल्ट न्यू व्हेन ही सेड ऑल वी हैव टू फियर इज फियर इटसेल्फ. ही हैड एक्सपीरियंस बोथ द सेंसेशन ऑफ डाइंग एंड द टेरर दैट फियर ऑफ इट कैन प्रोड्यूस. ये जो एक्सपीरियंस था उनका पूरा का पूरा, इसका क्या हुआ, इनके दिमाग में बहुत ज्यादा गहरा प्रभाव पड़ा. डीप इम्प्रिंट, इट वॉज अ वेरी डीप इफेक्ट इम्पैक्ट ऑन हिज माइंड. व्हाट डिड ही एक्सपीरियंस, उन्होंने क्या कंक्लूजन निकाला? व्हाट ही कंक्लूजन कंक्लूडेड, इन डेथ देयर इज पीस. ही एक्सपीरियंस दैट डेथ इज वेरी पीसफुल, डेथ में बहुत शांति है. देयर इज डेथ इज वेरी काम एंड पीसफुल, नथिंग इज फियर अबाउट द डेथ. देयर इज टेरर ओनली इन द फियर ऑफ डेथ. कहां पे डर है? When we fear of death. What does it mean? As Roosevelt knew when he said all we have to fear is fear it. This is the moral of the lesson. All we have to fear is fear itself. माने अगर हमको किसी चीज से डरना है, मौत से नहीं डरना है, किसी चीज से डरना है तो वो क्या है? डर. डर से ही हमको डरना है. What is डर? Fear is nothing but a state of mind. It is a stage of mind our. It brings our confidence down. It doesn't allow us to enjoy anything. It hampers our progress, our productivity. It declines our efficiency. हमारे प्रगति को रोकता है, हमारे कॉन्फिडेंस को गिराता है, हमारे को efficiency को, हमारी कुशलता को घटाता है fear. So what we have to fear? We have to fear fear itself. Fear से हमको डरना है. It means that we have to try, we have to work, we have to do efforts to defeat the fear. And that can only be done by doing, practicing, by determination, by hard work, by perseverance. अपने मेहनत, दृढ़ इच्छा शक्ति और विल पावर के द्वारा हम अपने डर को जीत सकते हैं. It can be applied in any field of water. If you have any fear of any subject, किसी subject को लेकर के आपको अगर किसी चीज का डर है, तो do a lot of practice under the guidance of anyone, and then that fear will go automatically. But one thing you have to do a lot of practice and hard work. And he had experienced both the sensation of dying and the terror that fear of it can produce. Sensation, actually it is a sensation, sensation, sensation means a feeling, a physical feeling जो होती है, सरसराहट, सनसनाहट जो होती है उसे कहते हैं sensation. So इस experience से जो writer थे उन्होंने मौत का अनुभव किया. कैसे? जब उनकी मौत हो रही थी तो उनको उस समय उनको क्या फील हुआ था? That he was feeling very calm and peaceful as he was going in the lap of a mother. कोई किसी ने उनको अच्छे से संभाला हुआ है, मतलब उनको ही गॉट सब अनकॉन्शियस, ही वेंट टू द ओब्लिवियन. अर्धमूर्छा मूर्छावस्था में वो चले गए थे, बेहोशी की अवस्था थी. बट ही फेल्ट दैट डेथ इज वेरी काम एंड पीसफुल, मौत बहुत आरामदायक है, शांति है. बस जो डर है वो डर में ही है, तो डर को ही हमको भगाना है. एट लास्ट ही फेल रिलीज्ड, फ्री टू वॉक द ट्रेल्स एंड क्लाइंब द पीक एंड टू ब्रश असाइड फियर. और अंत में क्या हुआ? He felt released, उन्होंने बहुत अच्छा महसूस किया. Free to walk the trails and climb the peak. He was very eager to walk. Trails means a very narrow जो रास्ता होता है, पगडंडी जिसे कहते हैं. He enjoyed going, walking in the trails and climbing the peak and to brush aside fear. Brush aside means to ignore. और भय को, जो डर उनको लग रहा था, he didn't pay any attention to fear.
फियर की तरफ उन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया. सो दैट वॉज अ वेरी इंस्पिरेशनल जर्नी ऑफ द राइटर हु कॉन्कर्ड हिज फियर थ्रू हिज परसिवरेंस. अपने हार्डवर्क डिटर्मिनेशन से उन्होंने अपने भय को जीता और एट लास्ट ही बिकेम अ परफेक्ट स्विमर. सो द स्टोरी वी आर नॉट अफ्रेड टू डाई विच यू हैव रेड इन क्लास 11th इज एन एप्ट एग्जाम्पल हाउ करेज एंड ऑप्टिमिज्म हेल्प्ड अ फैमिली सर्वाइव इन द डायरेस्टर. आपने जो 11th क्लास में जो आपने बुक पढ़ी होगी उसमें भी आपका एक स्टोरी थी द स्टोरी वी आर नॉट अफ्रेड टू डाई. ये भी एक करेज एक फैमिली के करेज और साहस की कहानी है. हाउ डिड दे ओवरकम टू कम आउट ऑफ द विंड स्टॉर्म एंड वेल मिस्टर टेरर व्हाट डू यू थिंक यू कैन डू टू मी. नाउ द राइटर विलियम डगलस हैज बिकम अ परफेक्ट अ वेल क्वालिफाइड स्किलफुल स्विमर. एंड जब वो स्विमर स्विमिंग उनको पूरी आ गई व्हेन हिज फियर हैड गॉन जब उनका भय चला गया सब तो उन्होंने टेरर को जो टेरर था जो आतंक था जो भय था बहुत ज्यादा उसको एक मिस्टर करके हाँ महाशय डर महाशय हाँ बताइए अब आप मेरा क्या कर सकते हो व्हाट डू यू थिंक यू कैन डू टू मी. उसको जैसे चैलेंज कर रहे थे वो डर को एक पर्सन के रूप में पर्सोनिफाइड किया उन्होंने भय को और कहा व्हाट कैन डू टू मी अब आप मेरा क्या सकते हो मीन्स यू कांट डू एनीथिंग फॉर मी. डायरेस्ट मीन्स अ वेरी स्ट्रेसफुल सिचुएशन जो बहुत ज्यादा कठिन परिस्थिति होती है एंग्जाइटी चिंता और दबाव की जो स्थिति होती है दैट इज कॉल्ड डायरेस्ट. सो नाउ इन दिस वे ही कॉन्कर्ड हिज फियर. नाउ प्लीज आंसर अंडरस्टैंडिंग टेक्स्ट से ट्रू और फॉल्स. हियर आर सम सेंटेंसेस आर रिटन स्टार्ट राइटिंग योर आंसर. यू हैव टू से ओनली वेदर दी सेंटेंसेज आर राइट और रॉन्ग. ट्रू टी आर यू ट्रू माने सत्य सत्य है कि एफ ए एल एस ई फॉल्स है झूठ है आपको बताना है. स्टार्ट राइटिंग फर्स्ट सेंटेंस इज नैरेटर हैड एन एवर्जन टू द वॉटर बिकॉज ऑफ एन इंसिडेंट नियर बीच इन कैलिफोर्निया. इज इट ट्रू और फॉल्स. यस ट्रू ट्रू प्रधान ज्योति प्रधान समीक्षा सोना वर्मा. यस ट्रू इंदु पामेश कंचन कामिनी समीक्षा गोस्वामी राखी. यस ऑल हैव करण दीपिका सेवती. सो मैनी नेम्स आर कमिंग हियर आई कांट रीड बेटा बिकॉज ऑफ द लिमिट ऑफ द टाइम आई कांट रीड योर. थैंक यू ऑल फॉर आंसरिंग राइट. नाउ द सेकेंड सेंटेंस देर वॉज अ पूल एट वाई एम सी ए इन याकिमा. इज इट ट्रू और फॉल्स. देर इज अ पूल इन वाई एम सी ए इन याकिमा में एक पूल था सही की गलत. यस समीका गोस्वामी ट्रू अनसुईया सोना ट्रू ट्रू अनुराग सिंह कंचन चंचल सुभाषिनी सेवती योगिता ऑल आर गिविंग राइट आंसर. नाउ द थर्ड क्वेश्चन द याकिमा रिवर वॉज सेफ. याकिमा रिवर वॉज सेफ और नॉट ट्रू और फॉल्स. याकिमा रिवर सुरक्षित थी क्या फॉल्स. समीक्षा वेरी गुड. रेणु मौर्य फॉल्स फॉल्स. इंदु पटेल फॉल्स. जयंत फॉल्स. नूतन फॉल्स. चंचल यस दिस इज रॉन्ग दिस सेंटेंस रॉन्ग. याकिमा रिवर वॉज अनसेफ. फोर्थ सेंटेंस इज द मिस एडवेंचर वॉज अ बिग बॉय थ्रू हिम इन टू द वाई एम सी ए पूल. दिस वॉज द मिस एडवेंचर वेन अ बिग बॉय थ्रू हिम इन टू द पूल. ट्रू और फॉल्स. ट्रू. इंदु पटेल सोना जयेश दीपिका कामिनी. यस ट्रू ट्रू ट्रू. चंचल रेखा लीना एवरी वन आंसर यस यस ट्रू. Now the fifth question. He grew panicky. He lost his breath and was paralyzed. When he was thrown into the water, into the pool, he grew panicky. He was became confused and worried. He lost his breath. True or false? He was paralyzed. Sahi hai ki galat? Yes, true, true. It is also true. Aarti, Sevti, Neha, Rajya, Rakhi, Nutan, Jyotish, true. Now the sixth question. He got an instructor to learn swimming. He hired an instructor to learn swimming. True or false? True. Chitra Sahu answer true. Yes, this is the true. Swimming सीखने के लिए उन्होंने एक instructor को hire किया था. योगिता सेवती दीपिका राखी धनंजय चंचल very good. Now the second question. His haunted fear deprived him of the joy of canoeing, boating and swimming. Is it true or false?
हॉन्टेड फियर डिप्राइव्ड इफ ऑफ जॉय ऑफ कैनोइंग, जो डर था वो उनको डिप्राइव कर रहा था, प्रिवेंट कर रहा था इंजॉय करने से. ट्रू, यस, दिस इज ऑल्सो बिकॉज ऑफ हिज फियर ही वॉज अनएबल टू इंजॉय हिज कैनोइंग और बोटिंग. ट्रू लतिका, योगिता, टू ऑल, धनंजय बंजारे, राखी वर्मा, यस, ऑल हैव आंसर्ड राइट. एट क्वेश्चन, ही प्रैक्टिस फॉर 5 डेज अ वीक, इज इट ट्रू और फॉल्स? ही प्रैक्टिस, एक सप्ताह में वो 5 दिन प्रैक्टिस करते थे, ट्रू और फॉल्स? ही प्रैक्टिस फॉर 5 डेज अ वीक, ट्रू. ज्योति, शुभम, कुमुद, चंचल. नाइन्थ क्वेश्चन, ही वेंट टू लेक वैनवर्थ फॉर प्रैक्टिस आफ्टर द इंस्ट्रक्टर हैड डन, ही अगेन वेंट टू लेक वैनवर्थ फॉर प्रैक्टिस, के लिए वो लेक वैनवर्थ गए थे. सही की गलत? यस, दिस इज ऑल्सो ट्रू. रेनू, ज्योतिष, अनुसुईया, दिस इज ट्रू. उन्होंने अपने वहां अकेला जाकर के वहां पे प्रैक्टिस की थी, जो वैनवर्थ नाम की जो झील थी वहां जाकर के. अनुराग सिंह, आयाम, नाउ द सो मैनी नेम्स आर कमिंग. टेंथ क्वेश्चन इज द डेथ, इन डेप्थ देयर इज, इन डेथ देयर इज पीस, देयर इज टेरर ओनली इन द फियर ऑफ डेथ, इज इट ट्रू और फॉल्स? ट्रू, यस, दिस सेंटेंस इज ऑल्सो ट्रू. निकिता, नूतन, श्रेयांश, अनु, योगिता, ट्रू ट्रू ट्रू. ऑल आर, ऑल हैव आंसर्ड करेक्ट. वेरी वेल डन स्टूडेंट्स, बहुत बढ़िया, आप सबने सही सही आंसर आप लोग दे रहे हैं. इट मीन्स यू हैव अंडरस्टूड द, कितना टाइम है अभी? टाइम है 5 मिनट हो गया कि अभी टाइम है? इसको कर लो बेटा. देखिए, सम वर्ड्स एंड एक्सप्रेशन, कुछ वर्ड्स हैं फ्रॉम द चैप्टर. आई सबड्यूड माई प्राइड एंड वॉकड नेकेड इन टू द पूल. सबड्यू, सबड्यू मीन्स होता है कंट्रोल करना, है ना. आई सबड्यू माई प्राइड, प्राइड माने गर्व, घमंड जो होता है. इसका मतलब क्या है, इस वर्ड का, यह सेंटेंस का आपके चैप्टर में यूज किया गया है. आई सबड्यूड माई प्राइड एंड वॉकड नेकेड इन टू द पूल. द नैरेटर वॉज वेरी लीन एंड थिन, वो बहुत दुबले पतले थे. हिज लेग्स वर वेरी थिन, उनके जो पैर थे, टांगे थी, बहुत पतली थी. तो ही वॉज वॉन्टेड टू स्विम, वो तैरना तो चाहते थे, बट ही डिडेंट वॉन्ट टू गो नेकेड इन द इन टू द पूल. नेकेड का मतलब क्या होता है? विदाउट क्लोथ्स, तो बिना कपड़ों के, यानी केवल स्विमिंग सूट पहन करके वो वहां पर जाना नहीं चाहते थे. ही डिडेंट वॉन्ट टू शो हिज लीन लेग्स, वो अपने लेग्स को दिखाना नहीं चाहते थे. बट ही वॉज वेरी कंपैशनेट अबाउट द लर्निंग ऑफ द स्विमिंग, तो स्विमिंग वो सीखना चाहते थे, इसलिए उन्होंने वो भी छोड़ दिया. उन्होंने कहा ठीक है, अब मैं स्विमिंग सूट पहन के चाहेंगे, चाहे मेरी टांगे दिखे. सो दिस वर्ड इज, दिस फ्रेज इज यूज, आई सबड्यूड माई प्राइड. सबड्यूड माई प्राइड मीन्स बाय वेयरिंग द क्लोथ, स्विमिंग कैन कांट बी पॉसिबल, सो आई डिसाइडेड टू वेयर अ स्विमिंग सूट एंड टू स्विम. Secondly, I imagined I would bob to the surface like a cork. And this sentence, I would bob. Bob means to jump quickly from back to forth. Upar se niche jab hum audio band ho raha hai kya? Kuch aisa likh rahe hain bachche. I imagine I would bob to the surface like a cork. Cork kya hota hai bachcha? Dart jise kehte hain, jo dhakkan hota hai bottle ka. To ekdam se halka hota hai. It was in light weight. तो जब वो डूब रहे थे, व्हेन ही वाज ड्रॉनिंग इनटू द पूल, ही डिसाइडेड दैट एज सून एज ही टचेड द सरफेस ऑफ द पूल ही वुड जंप. तो वो जंप करेंगे और वो सीधा सरफेस पर पहुंच जाएंगे. कैसे जंप करेंगे? आई वुड बॉब टू द सरफेस लाइक अ कॉर्क. लाइक अ कॉर्क, कॉर्क इज अ वेरी लाइट, उसकी तरह मैं एकदम से कूदूंगा और एकदम से सरफेस पर पहुंच जाऊंगा. थर्ड, आई क्रॉस्ड द ओब्लिवियन एंड द कर्टेन ऑफ लाइफ फेल. एंड ओब्लिवियन इज मींस मी अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस स्टेट जो होती है, अर्धमूर्छा अवस्था जो होती है, उसे कहते हैं ओब्लिवियन. आई क्रॉस टू ओब्लिवियन एंड द कर्टेन ऑफ लाइफ फेल. कर्टेन ऑफ लाइफ फेल मीन्स जीवन का पर्दा गिर गया, मीन्स समवन इज नो मोर. इसका मतलब ये होता है, उनको ऐसा लगने लगा कि अब मैं मरने वाला हूँ. एंड द कर्टेन ऑफ माई लाइफ हैज फॉलन, कि मेरे जीवन का पर्दा अब गिर चुका है. दिस फियर स्टेड विद हिम फिशिंग फॉर लैंड लॉक्ड सालमन. This fear state, ये सालमन इज द नेम ऑफ अ फिश. तो ये यहाँ पे बात की गई है कि लैंड लॉक साइमन जो है, जहां पर कि सालमन फिश का फिशिंग करने के लिए लोग जाते हैं,
दिस फियर स्टेड विद हिम इन फिशिंग फॉर लैंड लॉक्ड सालमन. तो ये जो उनका डर था पानी का प्रति, जो उनका भय था, वो तब तक रहा कि वो अपना फिशिंग जो है वो नहीं कर सके. फिफ्थ सेंटेंस इज वी वेंट बैक एंड फोर्थ अक्रॉस द पूल. वेंट बैक एंड फोर्थ माने आगे पीछे जाना, मीन्स जब वो उसको सिखा रहे थे इंस्ट्रक्टर, ही टॉट हिम एवरीथिंग, साइड स्ट्रोक, बैक स्ट्रोक, फ्रंट स्ट्रोक, तो उसी में आगे पीछे जाना, उसको कहते हैं बैक एंड फोर्थ. आई फेल्ड एट द सर्फेस टू द वॉटर स्वेलोड एंड चोक्ड. FLAIL, फेल मीन्स टू वेव हैंड्स, हाथ को जब हिलाना. वेन ही वॉज ड्रॉनिंग इन टू द पोल, तो वो अपने हाथों को, दोनों हाथ को ऊपर हिला करके, फॉर हेल्प, हेल्प के लिए उन्होंने अपने दोनों हाथों को ऊपर हिलाया. दैट इज कॉल्ड फ्लेल. आई फ्लेल्ड एट द सर्फेस ऑफ द वॉटर स्वेलोड एंड चोक्ड बिकॉज ही वॉज अनेबल टू से एनीथिंग बिकॉज अ लॉट ऑफ वॉटर गॉट इन साइड हिज स्टमक, इन साइड हर बॉडी, सो ही कांट से एनी वर्ड. सो फॉर हेल्प ही वेव्ड हिज हैंड्स. सो फ्लेल माने क्या होता है, हाथों को हिलाना हेल्प के लिए. अभी है क्या, एक मिनट, एक मिनट, हाँ मेंटीमीटर है ना. हाँ बच्चों, एक थोड़ा सा हैव अ क्विक लुक, काइंड ऑफ फिश. ये बच्चों, ये आपके लेसन में इनका जिक्र हुआ है, सालमन, बास, ट्राउट, दीज आर द काइंड्स ऑफ द फिश. ये मछलियों के प्रकार हैं, बास, ट्राउट. एंड वाटर बॉडीज माने जो जल निकाय होते हैं, लेक्स एंड रिवर्स जो होती हैं, झरने होते हैं, तालाब होते हैं, झीलें होती हैं, नदियां होती हैं. ये आपके लेसन में इन सब का जिक्र किया गया है. द टाइटन रिवर, द मेटोलियस रिवर, बम्पिंग लेक, लेक माने झील, लेक वेंटवर्थ, कॉनरेड क्रीक ट्रेल, ट्रेल माने जो छोटी सी जो जलधारा होती है उसे कहते हैं कॉनरेड ट्रेल, मेन लेक, वॉर्म लेक. दीज आर द नेम्स ऑफ रिवर्स एंड लेक्स एंड ट्रेल्स विच आर मेन्शनड इन दिस चैप्टर एंड सम प्लेसेज मेन्शनड इन द लेसन ऑल्सो. न्यू हैम्पशायर वेयर द वेंटवर्थ लेक, जहाँ पर कि वेंटवर्थ लेक थी न्यू हैम्पशायर में, ये जगह का नाम है, वहाँ पर वो अपना प्रैक्टिस के लिए जाते थे. टाइटन एट टू कॉनरेड मिडोज, दीज आर द नेम्स. यहाँ पर उन्होंने कैंप डाला था, एक बढ़िया हरा भरा चारागाह एक जगह थी वहाँ पर, जहाँ पर उन्होंने कैंप डाल करके सीखा था. मेड ग्लेशियर एंड स्टैम्प एक्ट आईलैंड, जहाँ से उन्होंने 2 मील तक उन्होंने तैराकी की थी. So these are the names of some places, and these are here some rafting, canoeing. ये सब जो देखिए आप, ये सब जो practice, ये water sports होते हैं, ये scuba diving और ये rafting, ये सब adventurous games हैं जो आप, water sports हैं जो हमारे देश में भी काफी famous हैं. Scuba diving, ये these are the names of the water. You can take the स्कूबा डाइविंग इन अंडमान, हैवलॉक आइलैंड, राधेनगर बीच, कावलम केरला. दीज आर द नेम्स ऑफ प्लेसेस वेयर दीज वॉटर स्पोर्ट्स आर होमवर्क था, होमवर्क. हाँ जरा सा है. क्विज होगा बेटा, क्विज होगा तुम्हारे, क्विज के लिए जल्दी जल्दी क्या, प्लीज नोट डाउन योर होमवर्क. हाउ डिड डगलस ओवरकम हिज फियर ऑफ वाटर, व्हाट, कैसे उन्होंने अपने पानी के डर को जीता. गैदर मोर इन्फॉर्मेशन ऑन वाटर स्पोर्ट्स पर, जो आपके, गो थ्रू द इंटरनेट एंड फाइंड आउट द इन्फॉर्मेशन अबाउट द वाटर स्पोर्ट्स इन आवर कंट्री. हमारे देश में कहाँ कहाँ पर है वाटर स्पोर्ट्स, उसके बारे में पता लगाइए और इस क्वेश्चन का आंसर लिखिएगा. थैंक यू ऑल फॉर योर And now get ready for your homework. अपने आप करिए, अपने एक बुक बनाइए, कॉपी बनाइए, and you can also give to your subject teacher of your school for checking. You can also send me.
हाँ तो स्टूडेंट्स आप लोग फटाफट जुड़ जाइए मेंटीमीटर क्विज कॉन्टेस्ट में हमारा, और आज के लिए जो कोड है वो है 6917 9 17। हाँ तो स्टूडेंट्स डर पर जीत, ये पाठ जो डर गया वो मर गया, डर के आगे जीता है ना, ये सारे बातें सुनो। चलिए काफी सारे स्टूडेंट्स हमारे जुड़ गए हैं तो हम स्टार्ट करते हैं अपना क्विज। और ये रहा स्क्रीन पे आपका पहला प्रश्न। व्हाट इज द मिस एडवेंचर दैट विलियम डगलस स्पीक्स अबाउट? मिस एडवेंचर दैट विलियम डगलस स्पीक्स अबाउट fell into Yakima River, thrown into YMCA pool, met a car accident, boat turned down. Time's up. 33 student answer YMCA pool. Well tried students. Yakima River mein wo gaye nahi the, his mother didn't allow him to swim in the Yakima River. Now the second question. Who is the author of Deep Water? Who is the author of Deep Water? William Shakespeare, William George, William Wordsworth, William Carlyle. Yes, 41 student answered William Douglas. The correct answer, William Douglas is the author of the Deep Water. Author माने writer. Third question is, what is the story Deep Water is speaking about? Fear of water and the way to overcome it, fear of people, fear of dog, fear of swimming. What is the story Deep Water speak about? Yes, 26 people student answered correct. Fear of water and the way to overcome. Overcome माने जीतना, डर का पानी के प्रति भय और उसको कैसे उन्होंने जीता, ये कहानी है। Where is Yakima located? US city New Zealand, US city in California, US city in Washington, none. Where is Yakima? Yakima is US city in Washington. California mein unka incident hua tha na, फादर के साथ गए थे। यासीमा रिवर कहाँ पर है? वॉशिंगटन। व्हाट इज द थीम ऑफ द स्टोरी डीप वॉटर? बिटवीन फेसिंग द फियर, बीइंग फियरफुल, टू लर्न स्विमिंग, और yes, 24 student answered correct. Victory माने win, जीत, victory in facing the fear, डर के आगे जीत है, ये theme है आपके इस chapter की।
और अब हम देख लेते हैं कि परिणाम क्या कहता है। ज्योति प्रधान, कामिनी, जिज्ञासा, विजय, चित्रेश्वरी, दीपेश, सोमेक्षा, मोहनीश, निकिता, मिलेंद्र, इन्होंने तेजी से उत्तर दिया और सबसे तेजी से उत्तर देके विजेता बनती है ज्योति प्रधान। बिग क्लैप फॉर ज्योति प्रधान एंड ऑल ऑफ द पार्टिसिपेंट हु आंसर्ड वेरी वेल पार्टिसिपेटेड। थैंक यू। और सभी विद्यार्थियों को भी धन्यवाद। बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट था और आप लोग निश्चित ही अब आपके मन में भी आ जाएगा कि हमको भी अपने विजय प्राप्त करनी है। इसी के साथ हमारी कक्षा को यहीं पे समाप्त करते हैं।